यमुनानगर के गांव उन्हेड़ी में रहने वाले राजेश का शव रेलवे लाइन पर कटा हुआ मिला है। यह घर से अपनी पत्नी के साथ अमृतसर जाने के लिए निकला था, परंतु रास्ते में तबीयत खराब होने की वजह से यह अमृतसर तो नहीं जा पाए, लेकिन इसका शव आज कटी हालत में रेलवे लाइन पर पड़ा हुआ मिला। फिलहाल पुलिस ने शव को कब्जे में लेकर जांच शुरू कर दी है। मिली जानकारी के अनुसार यमुनानगर के गाँव उन्हेड़ी का रहने वाला राजेश अपनी पत्नी और बच्चों के साथ अपनी मोटरसाइकिल पर सवार होकर ससुराल के लिए घर से निकला था। अभी घर से कुछ दूर ही गए थे कि पीछे से कुछ लोग उसका पीछा करने लगे, जिस पर उन्होंने पहले तो मोटरसाइकिल को टक्कर मारी और उसके बाद उसकी पत्नी का गला दबाने की कोशिश की। उसके बाद मोटरसाइकिल समेत उसकी पत्नी और बच्चे सड़क के साथ बनी एक खाई में गिर गए। जब उसकी पत्नी को होश आया तो आसपास के लोगों की मदद से खाई से बाहर आई, बाद में अपने पति को ढूंढने लगी। तो इसी बीच सूचना मिली कि एक व्यक्ति का शव गर्दन कटी हालत में रेलवे ट्रैक पर पड़ा मिला है। वहां जाकर देखा तो उसका पति राजेश था। सूचना मिलने के बाद पुलिस ने मौके पर पहुंचकर शव को कब्जे में लेकर जांच शुरू कर दी है। जीआरपी पुलिस जांच अधिकारी धर्मपाल ने बताया कि सूचना मिली थी कि गांधीनगर फाटक के पास एक व्यक्ति का शव पड़ा हुआ मिला है। मौके पर पहुंचकर शव को कब्जे में लेकर जांच शुरू कर दी। युवक का नाम राजेश है। वह अपने परिवार के साथ ससुराल के लिए निकला था। इसी बीच उसका मर्डर किया गया है। शव को कब्जे में लेकर जाँच शुरू कर दी गई। पीछे से कोई पीछे से कोई पुरानी दुश्मनी थी आपकी? नहीं, ऐसा तो परिवार में कुछ नहीं है। ये तो हमें यहीं पे मिला था। एक तो हम तो अपने आप बैठे थे, चक्कर आ रहे थे। खेड़ा से हम 3 बजे चले थे। हमें वहाँ जाना था अमृतसर। अच्छा। ट्रेन होगी, ये नहीं पता होगा किस टाइम की ट्रेन है। कहते भाई जल्दी ट्रेन है, 3 बजे चलेंगे यहाँ से। अच्छा। तो ठीक है चलो। जैसे उन्होंने बोला मैं साथ चलती हूँ। 4 साढ़े 4 बजे वाली ट्रेन होगी। तबीयत खराब होने की वजह से वहाँ से ट्रेन कैंसिल कर दी इन्होंने। भी जाते ही नहीं, बस तबीयत खराब है, घर चलते। अब क्या किया खुद नहीं ऐसा काम कर सकते। आज सवेरे रेलवे की तरफ से एक मेमो मिली थी कि जगाधरी वर्कशॉप और यमुनानगर के बीच में एक लड़के की लाश पड़ी है। जब मौके पर जाकर देखा तो पहचान में वहाँ परिजन मिले हैं जिन्होंने राजेश नाम की उन्हें पहचान की है, और इस लड़के ने किसी चलती रेलगाड़ी से आत्महत्या की नज़र आती है। परिजनों से पूछताछ चल रही है। जो भी तथ्य सामने आएंगे वैसी कार्रवाई अमल में लाई जाएगी। तो मामला तो अभी हत्या का इसका तो नज़र नहीं आ रहा, आत्महत्या का तो नज़र आ रहा है, लेकिन फिर भी पूछताछ इनसे जारी है। आज न्यूज़ के लिए यमुनानगर से रहीम खान की रिपोर्ट। प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और देखी गई वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें।